हेलो दोस्तों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। चलते हैं छत पर। बर्ड्स हमारे सारे एकदम ठीक हैं। बाहर वाले बर्ड्स का बर्तन गंदा हो रहा था, वो भी साफ़ करके डाल दिया। उसके बाद आज मैं गया था अम्बाला। अम्बाला तो बर्ड लवर्स के लिए हेवन है। फिंचेस, कॉकटेल, लव बर्ड्स, बर्डजरीज और एक दो जगह पे तो सन कन्योर भी थे। इतने अच्छे अच्छे बर्ड्स वहाँ पे मिलते हैं। सब वैरायटी के बर्ड्स आपको मिल जाते हैं। इवन रैट्स और किटन्स भी थे इस बार तो। बर्डजीज वगैरह का प्राइस 300 से 500, सन कन्योर 18,000 का था। देसी पैरेट्स भी थे, उनमें से 2 देसी पैरेट मैंने उड़ाए भी थे। ये देखो एक की वीडियो है। उसके बाद डायमंड डव भी था। वहाँ से मैं 3 वैरायटी ऑफ बर्ड्स लेके आया हूँ अपने सेटअप के लिए। गेस करना कौन से होंगे। मिलते हैं कल।